डियर स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। टुडे वी डिस्कस हियर क्वेश्चन दैट इज कॉल्ड एज अ पॉली फंक्शनल कंपाउंड। यस्टरडे वी टेक द रूल्स हाउ टू राइट द आईयूपीएसी नॉमिनिक्लेचर और आईयूपीएसी नेम ऑफ व्हाट हियर द पॉली फंक्शनल कंपाउंड। यस्टरडे सो टुडे वी टेक हियर द एग्जाम्पल ऑफ हाउ टू राइट द आईयूपीएसी नॉमिनिक्लेचर ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड और व्हाट हियर हाउ टू राइट द आईयूपीएसी नॉमिनिक्लेचर ऑफ पॉली फंक्शनल कंपाउंड। ठीक है, so if you write the IUPAC name of polyfunctional compound, yesterday we did also the this point here, what, so we memorize or remember the what here, the sequence at which the any compound contain a two functional group, that is called as a polyfunctional group. So one group is called as principal functional group and second will be used as substituent. So if you write the IUPAC name, so first we write the name substituent called as prefix, and if you write the what here the last name, so we use suffix called as a what, principal, what here the functional group. So on the basis of this sequence we can say that the which compound is a principal functional group and which is a what here the beta the substituent. So if for example if the compound contain a any one compound contain a one this COH group and this SO3RH group, so which compound is principal functional group, so first the priority first is called as the principal functional group and second is called as what here beta the substituent. yani agar beta compound mein do dono group hai yahan par, to pehla jo group agar raha sequence ke hisab se greater hai na, this CO is greater than SO3H, CO is called as carboxylic acid, SO3H is called as what here sulfonic acid. to group agar ek compound mein dono group attached hai, kyunki compound ka name kya hai polyfunctional compound, more than वन फंक्शनल ग्रुप कॉल्ड एज अ पॉली फंक्शनल कंपाउंड अगर है, तो पहले आपको इसको क्या देना पड़ेगा नेम बेटा, व्हाट, प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप, शॉर्ट फॉर्म में पीएफजी। इसे क्या नाम देना पड़ेगा अगर ये ग्रुप है, तो सब्स्टिट्यूएंट, SUBSTUENT, व्हाट हियर सब्स्टिट्यूएंट नाम देना पड़ेगा इसको। क्लियर बेटा, इस तरीके से याद रखो सिक्वेंस। ठीक है, अब ये सिक्वेंस से आप कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करोगे, फॉर एग्जाम्पल, तो एग्जाम्पल सॉल्व करना है बेटा आपको हाउ टू राइट द आईयूपीएसी नेम ऑफ दिस कंपाउंड। एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट, एग्जाम्पल्स, ठीक है, फर्स्ट CH3CH अटैच टू NH, CH3CH अटैच टू NH, देन CH2COH, क्लियर बेटा, देन अटैच COH। नाउ हाउ टू राइट द आईयूपीएसी नेम, so we take the what here name, yes beta, so first of all we remember that the which is a first priority in the polyfunctional compound, to yahan par dekho NH2 hai beta aur yahan pe kya hai COH group hai, to sequence se pehle kaun sa group aata hai, COH aata hai beta, to ise kya bolenge hum log, bolo PFG, polyfunctional group or compound, ise NH2 kya bolenge beta hum log, NH2 को बोलेंगे सब्स्टिट्यूएंट, क्या बोलेंगे बेटा हम लोग, सब्स्टिट्यूएंट, सब्स्टिट्यूएंट। और हम जब नाम लिखेंगे इसका आईयूपीएसी नेम, तो पहले नेम लिखते सब्स्टिट्यूएंट का और बाद में क्या लिखते बेटा, प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप का। इन इससे क्या सपोज करेंगे, प्रीफिक्स, क्या सपोज करेंगे बोलो बेटा, से प्रीफिक्स, ऐसे क्या सपोज करते हैं हम लोग, सफिक्स, प्रीफिक्स पहले लिखते हैं, सफिक्स बाद में लिखते हैं हम लोग। ठीक है, क्लियर है बेटा। सो how to write the IUPAC name of the following polyfunctional compound, why is called as polyfunctional compound, because this compound contain a two functional group, so any compound which contain a more than one functional group called as a polyfunctional compound, so it is example of polyfunctional compound. so how to write the IUPAC name of the polyfunctional compound, so we take the what here, to yahan pe pehle apne heading dalna hai beta aapko, kya IUPAC नेम ऑफ पॉली फंक्शनल कंपाउंड, पॉली फंक्शनल कंपाउंड, ये आपका टॉपिक है बेटा, तो टॉपिक एग्जाम्पल सॉल्व करनी है हमको। ठीक है, क्लियर है। सो हाउ टू राइट द आईयूपीएसी नेम द फॉलोइंग कंपाउंड, फर्स्ट यू नो अगर आप किसी भी कंपाउंड का पॉली फंक्शनल कंपाउंड का नेम लिख रहे हैं, तो उसके लिए तीन रूल आपको कल बताया था मैंने, सिलेक्ट द लॉन्ग चेन फर्स्ट, नंबरिंग है दोस्त कार्बन दैट विच द फंक्शनल ग्रुप इज अटैच्ड, तो आपको उसको नंबर देना है बेटा, क्या देना है इसको आपको, नंबर देना पड़ेगा यहाँ पे। ठीक है ना, तो यहाँ पे नंबर क्या आएगा बेटा, कार्बन नंबर फर्स्ट,
कार्बन नंबर सेकंड, कार्बन नंबर थर्ड, कार्बन नंबर फोर्थ. क्लियर है? नाउ सिलेक्ट अ लॉन्ग चेन फेस्ट. क्लियर है? कंटेनिंग द फंक्शन ग्रुप, ये हमने सेलेक्ट कर दिया. सेकंड रूल क्या है? नंबरिंग द कार्बन दैट वी द फंक्शन ग्रुप डायरेक्ट अटैच. तो फंक्शन ग्रुप में कार्बन ऑलरेडी है, इसको नंबर दिया. थर्ड, नेम द फर्स्ट प्रीफिक्स एंड आफ्टर द नेम ऑफ सफिक्स. ठीक है, तो अभी क्या नेम देंगे? प्रीफिक्स. अब प्रीफिक्स में कौन सा ग्रुप है बेटा? सबसे डिफरेंट कौन सा है? NH2 है. NH2 कॉल्ड व्हाट है? अमाइनो. अब अमाइनो जब लिखते हैं तो उसका पहले ये जो NH2 ग्रुप है वो कौन सा कार्बन अटैच है? कार्बन नंबर थ्री से. तो यहाँ पे क्या आएगा बेटा? थ्री अमाइनो. देन हाउ मेनी कार्बन स्ट्रेट चेन? वन टू थ्री फोर. फोर कॉल्ड व्हाट है यार बेटा? फोर कॉल्ड इज द ब्यूटेन, BUTANE. एंड द ब्यूटेन ई, इफ यू राइट द IUPAC नेम ऑफ द एसिड, व्हाट वी यूज द सफिक्स? OIC. सो ब्यूटेन व्हाट हियर? सो थ्री अमाइनो ब्यूटेन एंड ई रिप्लेस बाय OIC, ब्यूटेनोइक एसिड इज द IUPAC नेम ऑफ द व्हाट हियर? द गिवन कंपाउंड. तो अब जब भी आपको क्वेश्चन कर दिया गया बेटा, आपको तो आंसर कैसा लिखना है? पहले आपको सीक्वेंस याद रखनी है, और सीक्वेंस से क्या निकालना है? पहले आपको पॉली फंक्शन कंपाउंड निकालना है सीक्वेंस के हिसाब से, और बाद में सेकंड ग्रुप क्या लिख सपोज करना है, सर्टिफिकेट सपोज करना है, ब्रांच सपोज करना है, ब्रांच उसको नाम पहले देना है, बाद में कितने कार्बन को आपको काउंट करना है, और बाद में सफिक्स OIC लगाना है अगर एसिड है तो. एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट. ठीक है, एग्जाम्पल नंबर सेकंड. क्लियर? सो एनी कंपाउंड विच कंटेन अ सेकंड एग्जाम्पल हियर. सो वी टेक द एग्जाम्पल व्हाट हियर? द CH3 अटैच टू CHOH. क्लियर है बेटा? देन CH2, देन COH. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट? असाइन द विच इज अ पॉली फंक्शनल और प्रिंसिपल फंक्शनल कंपाउंड अ ग्रुप. तो कौन सा है पहला बेटा? ये है, और बाद में सेकंड ये आएगा. तो पहला कौन सा आएगा? प्रायोरिटी कौन सी? फर्स्ट वाले की. तो इसका नाम क्या बोलो? इसका नेम क्या बोलेंगे हम लोग? PFG मीन्स पॉली फंक्शनल ग्रुप. ठीक है, नेक्स्ट OHR एक्ट इज व्हाट हियर? सब्स्टिट्यूएंट. व्हाट हियर? सब्स्टिट्यूएंट. और क्या बोलेंगे इसको बेटा हम लोग? प्रीफिक्स बोलेंगे. क्या बोलेंगे बोलो? प्रीफिक्स. इसे क्या बोलते हैं हम लोग? सफिक्स, जो लास्ट में लिखते हैं हम लोग नेम. ठीक है बेटा, अब रूल आपको पता है क्या रूल? सेलेक्ट द लॉन्ग चेन फर्स्ट, नंबरिंग फर्स्ट कंटेनिंग द फंक्शन ग्रुप, एंड सेकंड रूल व्हाट हियर? द नंबरिंग द कार्बन दैट वी द फंक्शन ग्रुप अटैच डायरेक्टली. तो ये कार्बन क्वालिटी है यहाँ, 1, 2, 3, 4. और रूल नंबर थर्ड क्या है? नेम द फर्स्ट व्हाट हियर? द प्रीफिक्स कॉल्ड सब्स्टिट्यूएंट और ब्रांच, इट नंबर. एंड सेकंड, नंबरिंग द कार्बन, इट्स हाइड्रोकार्बन. एंड लास्ट सफिक्स व्हाट हियर? डिपेंड अपॉन द फंक्शन ग्रुप. ठीक है, तो अब देखो बेटा, पहले क्या क्या नाम लिखिए हम लोग? OH अटैच कैसे कार्बन से, तो क्या नेमेगा इसका? थ्री हाइड्रोक्सी. OH क्या पढ़ते हैं हम लोग? थ्री हाइड्रोक्सी लिखते हैं बेटा हम. थ्री हाइड्रोक्सी. हाउ मेनी कार्बन? फोर कार्बन कॉल्ड एज अ ब्यूटेन, एंड ब्यूटेन ई रिप्लेस बाय द सफिक्स व्हाट हियर? OIC. वाई OIC? बिकॉज इज अ एसिड. सो इट इज कॉल्ड व्हाट हियर? थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक एसिड. क्लियर है बेटा? थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक एसिड. अब अगर डिपेंड करेगा बेटा, ठीक है, ब्यूटेनोइक एसिड. एग्जाम्पल नंबर थर्ड, इफ द एनी कंपाउंड अटैच टू द व्हाट हियर? द सिमिलर व्हाट हियर? सिमिलर फंक्शनल ग्रुप. सो हाउ टू राइट द नेम? सो हेयर द अल्किन ई डज नॉट रिप्लेस ई, राइट एज इट इज. सो फर्स्ट व्हाट हियर? फर्स्ट द नंबरिंग द कार्बन दैट विज द फंक्शन ग्रुप. स्टार्टिंग यहाँ से करो, यहाँ से दोनों इक्वल है बेटा. तो 1, 2, ठीक है, टू कार्बन. फर्स्ट व्हाट वी टेक? सो वी टेक द व्हाट हियर? फर्स्ट नेम द व्हाट हियर? द ब्रांच. बोथ आर व्हाट हियर? सफिक्स. व्हाट वीज बोथ आर? बिकॉज बोथ आर व्हाट? पॉली फंक्शनल ग्रुप. इक्वल है, ठीक है, तो दोनों में कैसे है बेटा? पॉली फंक्शनल ग्रुप है. ठीक है, तो पहले क्या करना है हम लोग? सफिक्स चेंज करेंगे या प्रीफिक्स? अल्केन. हाउ मेनी कार्बन? टू कार्बन कॉल्ड व्हाट हियर? इथेन. इथेन ई डज नॉट रिप्लेस. अगर बेटा किसी भी कंपाउंड से दो इक्वल फंक्शनल ग्रुप अटैच है तो अल्केन का ई रिप्लेस नहीं करना है. जैसे यहाँ पे हमने क्या? ब्यूटेन का ई रिप्लेस किया, यहाँ पे रिप्लेस किया ब्यूटेन का ई, यहाँ पे रिप्लेस नहीं करना है. इथेन एज इट इज, देखिए, इथेन ई रिप्लेस नहीं करना है. ठीक है, इथेन. देन कॉमा. अब ये जो OH है उनका नंबर लोगो. OH कहाँ पर अटैच? कार्बन नंबर फर्स्ट पे, सेकंड पे. तो 1, 2. 1, 2. इफ द टू सिमिलर ग्रुप अटैच तो वी टेक अ वर्ड डाई. सो 1, 2 व्हाट वी टेक? डाई.
and what is the suffix of the alcohol? OL. So what here? OL. So name is called what? Ethane 1,2-diol. Ethane means 2 carbon, ethane 1,2 means why? The position of OH attached to carbon number first, second, 1,2, and similar group we take the word di, and the suffix what we take? The ol. So what here? Ethane 1,2-diol. Clear beta? Example number 4th, CH3 CH2 CO, then CH2, then what here? The COOH. Clear? Now how to write the what here? The first, the IUPAC name. So first of all, what we assign the priority, what first called is the COOH, called what here? It is called as a polyfunctional group, and this CO group are act as what here beta? Substituent. What here? Substituent. Or what here? The name is called what here? Substituent or branch or prefix. So how to name the first? Numbering, starting the carbon, numbering the carbon 1, 2, 3, 4, 5. First name the prefix, second name the what? Straight chain, and last suffix. Okay, called as a PFG. So how to name? So first we name the what? 3. What here? 3. What 3 here? CO group means what? 3-oxo. ठीक है, 3-oxo. ठीक है, देन व्हाट यर रिमेनिंग? हाउ मेनी कार्बन? 5 कार्बन, 3-oxo, और इसको और लिखते बेटा 3, व्हाट यर 3-on. ठीक है, 3-on और 3-oxo. ठीक है, उसके बाद में क्या आएगा नेक्स्ट? हाउ मेनी कार्बन? 5 कॉर्डेस पेंटेन. पेंटेन ई रिप्लेस बाय ओ आई सी, तो कॉल इज अ पेंटेनोइक एसिड. नेम इज कॉल्ड यार 3-oxy और 3-on पेंटेनोइक एसिड. इस तरीके से बेटा कंपाउंड की हम लोग क्या लिखते हैं? आईयूपीएसी नेम लिखते हैं. ठीक है, अब एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ सॉल्व करने के लिए. एग्जांपल नंबर 5 and 6 ये आपको सॉल्व करनी है, और मुझे मेरे पर्सनल व्हाट्सएप पे सेंड करना है. ठीक है, क्लियर है? फर्स्ट COOH अटैच्ड टू द CH2 CH2 COH, दोनों ग्रुप इक्वल है तो कैसे इसका नेम लिखेंगे? फर्स्ट. सेकंड, द NH2 अटैच टू द व्हाट हियर? CH2 CH2 NH2. एग्जांपल नंबर 7, द CH3 व्हाट हियर? द CH2, देन CO, देन CH2, देन व्हाट हियर? एग्जाम्पल नंबर 6 भी टेक वाट यर CH2 COH. क्लियर? एग्जाम्पल नंबर 8 वाट यर? द CL, देन CH2, देन CL, देन CL. ठीक है, इस तरीके से एग्जाम्पल 5, 6, 7, 8 आपको सॉल्व करना है, आपके लिए होमवर्क है. ठीक है, इजी है बेटा. जैसे मैंने आपको बताया, अगर इक्वल ग्रुप है तो क्या करते हैं हम लोग ग्रुप के लिए? व्हाट क्या लगाते हैं? डाई लगाते हैं, और अल्किन ई रिप्लेस नहीं करते. जैसे यहाँ पे बताया मैंने, इथेन पहले नेम लिखेंगे कार्बन का, इथेन 1,2-diol. इस तरीके से सेम एग्जांपल नंबर 1, 2 और ये व्हाट यर 5, 6 और 7 एग्जांपल सेम ऐसे नेम लिखना है आपको. ठीक है, इजी है, अच्छे से बेटा आपको समझना है. तो हमने क्या देखा था बेटा यहाँ पे? आईयूपीएसी नेम ऑफ द पॉलीफंक्शनल कंपाउंड. ये सीक्वेंस याद रखनी है. इस सीक्वेंस का यूज करते हैं, दिस सीक्वेंस आर यूज टू आइडेंटिफाई द विच इज द प्रिंसिपल फंक्शन ग्रुप और विच इज सब्स्टिट्यूएंट. तो हम लोग पहले नेम से लिखते हैं, सब्स्टिट्यूएंट के लिखते हैं, बाद में प्रीफिक्स यानी कि पॉलीफंक्शनल ग्रुप का लिखते हैं. तो ये सीक्वेंस आपको याद रखनी है. ठीक है, ये सीक्वेंस ही आपको सॉल्व करना है. और जो रूल है 3, उसकी आपको पता है. सेलेक्ट द लॉन्ग चेन नंबरिंग द कार्बन स्टार्टिंग फ्रॉम द फंक्शनल ग्रुप, एंड थर्ड नेम द फर्स्ट प्रीफिक्स आफ्टर द नेम व्हाट हियर? सफिक्स. तो इस तरीके से 3 रूल याद रखना है, और एग्जाम्पल आपको इजीली सॉल्व करनी है. इजी बेटा क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं. हाउ टू राइट आईयूपीएसी नेम ऑफ द पॉलीफंक्शनल कंपाउंड और मोनो फंक्शनल कंपाउंड. मोनो मीन सिंगल, पॉली मीन मोर देन वन फंक्शनल ग्रुप इन द कंपाउंड कॉल्ड एज अ पॉली फंक्शनल कंपाउंड. ओके, थैंक यू सो मच.